अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ जवाद फ्रॉम गेम्स एंड गैजेट्स। आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से बात करेंगे कीबोर्ड्स के बारे में और अपडेट करेंगे उनकी प्राइसेस। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताता चलूँ कि हमारा चैनल गेमिंग और गेमिंग रिलेटेड प्रोडक्ट पे वीडियो बनाता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं गेमिंग और गेमिंग प्रोडक्ट्स पे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम जी। स्टार टेक में खुश आमदेद। हमारी शॉप है रावलपिंडी में, दुबई प्लाजा के साथ उमैर प्लाजा, उसके फर्स्ट फ्लोर पे स्टार टेक गेमिंग सोल्यूशन के नाम से। आज हम आपके लिए लेके आए हैं रेड ड्रैगन में 60%, 65, 70 और TKL में जो इनके कीबोर्ड्स हैं और जो लेटेस्ट मॉडल आए हैं उनके बारे में बताते हैं, उनकी प्राइसेस के बारे में अपडेट करेंगे। और वैसे तो हमारे पास और भी हैं, लेकिन इनकी माशाल्लाह इतनी रेड ड्रैगन की वैरायटी है कि इसको एक मूवी में एक क्लिप में आना ज़रा मुश्किल है। बाकी जो दीगर ब्रांड है उसके बाद में बना लेंगे। पहले भी हमने 2-3 बना चुके हैं, लेकिन माशाल्लाह वैरायटी इनकी इतनी ज़्यादा है, और भी है हमारे पास वैरायटी जो एक वीडियो में नहीं आ सकती सारी। तो सबसे पहले हम बताते हैं कि ये 60% में ड्रैगन बॉल, ये ब्राउन स्विचेस में है, RGB के साथ है। इसका सॉफ्टवेयर कंट्रोल्ड है। इसका मॉडल है K630 RGB में। ये ब्राउन स्विच में है और ये 8,700 रुपये का मिलेगा आपको। और काफ़ी मशहूर मॉडल है और काफ़ी अच्छी सेल है इसकी। और ये वायर में है। इसी में जो आपको अगर वाइट चाहिए होगा, वाइट भी हमारे पास पड़ा हुआ है, वो अभी मिलेगा 9,000 रुपये में। और उसके बाद हम आते हैं, ये है नॉक्टिस। ये स्क्रॉल व्हील के साथ दिया है, मल्टीमीडिया कीज़ हैं इसके साथ। ये भी 60% में है, बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है। और ये है रेड स्विचेस के साथ, और इसका मॉडल है K632। और ये जो सा ना, ये लीनियर स्विचेस में आता है। लीनियर जो सा आम स्विचेस से थोड़े से पतले स्विचेस होते हैं, जैसे लैपटॉप के स्टाइल में। तकरीबन उस तरह, बिल्कुल उस तरह नहीं है लेकिन उसकी तरह ही है। ये तकरीबन ये आपको मिलेगा वायर में 10,000 रुपये का, और ये रेड स्विचेस के साथ है। इसके बाद आ जाता है वायर में। वायर में आएगा ये कैस्टर। ये आप इसको कह सकते हैं 65 कह लें या 70 कह लें, क्योंकि इस मॉडल में इन्होंने ये किया है कि इसमें ये एरो कीज़ दे दी हैं। जो दूसरे 60% है जिस तरह ये लगे हुए हैं, इनमें एरो कीज़ नहीं होती। ये इनका मॉडल है। एक इसमें एक कैस्टर है और एक कैस्टर प्रो है जो वायरलेस ब्लूटूथ और वायर में आता है। तो ये अभी वायर वाला अवेलेबल है, रेड स्विचेस के साथ है। मॉडल है इसका K631। और ये वैसे जो केबल है इसकी डिटैचेबल है और केबल इसकी C पोर्ट वाली है। तो ये आपको मिलेगा 10,000 रुपया, इसकी प्राइस है 10,000। उसके बाद आ जाएगा फिज प्रो। इसमें सिंपल भी आता है वायर वाला, लेकिन इस टाइम वो शॉर्ट है। और इसमें इस टाइम फिज प्रो, ये फिज में ब्लूटूथ, वायरलेस और वायर्ड, ये तीनों ऑप्शन उनके साथ है। ऑल इन वन होता है। ये रेड स्विचेस के साथ है। ये 11,000 रुपये का मिलेगा। और ये भी फिज प्रो ही है और सेम चीज़ है इसमें, लेकिन ये स्पेशल एडिशन में ये ग्रे और वाइट में है। इसका जो इनर है सारा वाइट है, साइड पे ग्रे है। और इसमें एक दूसरा मॉडल है हमारे पास, जो इनर जिस तरह इस कीज़ में वाइट है वो सारी ग्रे है और साइडों पे वाइट है। तो ये और ब्लैक अभी इस टाइम इन्होंने डिस्काउंट दिया हुआ है हमने, ये सेम प्राइस पे मिलेगा 11,000, लेकिन आप 10,900 रुपये का ब्लैक लें या वाइट लें 10,900 रुपये में मिल जाएगा। K616 फिज प्रो, ये वाला मॉडल। उसके बाद आ जाएगा डेम्योस। ये 70% है कीबोर्ड। इसमें फुल एरो कीज़ दे दी है, एक्स्ट्रा 2 लाइंस जो उनसे ना एक्स्ट्रा हो गई हैं इसमें। और ये जो सा है ये भी रेड स्विचेस में 70% में। इसका मॉडल है K599। K599 ये भी ऑल इन वन है। ये ब्लूटूथ भी है, वायरलेस भी है और इसमें वायर भी लगेगी। ये वायरलेस टेक्नोलॉजी एंड इसको थोड़ा सा कंफर्म करना पड़ेगा। ये ड्यूल मोड RGB मैकेनिकल कीबोर्ड। ये ब्लूटूथ, वायरलेस और वायर तो नज़र आ रहा है, लेकिन अभी ये दोबारा नया आया, मुझे चेक करना पड़ेगा इसमें ब्लूटूथ है कि नहीं। वो आप रिव्यूज़ चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये सारे सामान आपको पता है इंपोर्ट बंद थी, अभी आया है
कई नई चीज़ें आई हैं जो जिसके बारे में दोबारा चेक करना है, उस मॉडल चेंज हुए हैं, उसमें तब्दीली हुई है। ये डेमियोज है जिस तरह मैंने बताया K599 KRS, इसकी प्राइसेस भी सबकी चेंज हो गई हैं। ये 12,700 रुपये का मिलेगा, 12,700 रुपीज़ का। उसके बाद ये अब आ गया ड्रैकोनिक, ये ब्राउन स्विचेस में है और ये ड्रैकोनिक प्रो मॉडल आ गया। पहले आ रहा था सिर्फ ड्रैकोनिक, अब ये ड्रैकोनिक प्रो आ गया। पहले जो ड्रैकोनिक था वो ब्लूटूथ था और वायर्ड था। प्रो में अब इन्होंने ये किया है कि ये ऑल इन वन कर दिया। इसमें वायरलेस के लिए USB डोंगल दे दी है, ब्लूटूथ भी दे दी है और वायर भी दे दी, यानी कि ये भी ऑल इन वन हो गया। ये ब्राउन है, K530 इसका मॉडल है, काफ़ी मशहूर मॉडल है, बहुत अच्छी इसकी सेल है और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त है इसकी। और इसमें आपको ब्लैक और वाइट दोनों मिल जाएंगे हमारे पास। और इसकी प्राइस जो अभी नहीं आई है ये 12,600 रुपये का मिलेगा आपको ब्लैक में, और वाइट में मिलेगा 13,400 रुपये का। और ब्लैक और वाइट दोनों मॉडल हमारे पास अवेलेबल है। उसके बाद ये सब नए मॉडल हैं जो उनसे हमने आपको डिस्प्ले के लिए दिखाए हैं। इसमें ये पोलक्स प्रो आया है, क्रैक्सिस प्रो आया है, रेलिया प्रो और उसके बाद गैरन प्रो। इसके बारे में देते हैं, उससे पहले ये एक है हॉरस TKL, ये भी रेड स्विचेस में है, रोल ओवर के साथ है, मल्टीमीडिया कीज के साथ है, ये भी लीनियर स्विचेस के साथ है। और ये TKL में है, ये 10 कीज लेस में, क्योंकि बाकी इसमें सब कुछ दिया हुआ है इसमें। और इसका मॉडल है K621, ये RGB में है। और ये ज़रा क्लोज दिखा दीजिए, कीज इसकी इस तरह की है लीनियर में और RGB के साथ है ये। और ये भी बड़ा अच्छा मॉडल है। और इसमें जो इसकी प्राइस है वो मैं आपको एक मिनट बता देता हूँ। ये 15,000 रुपये का मिलेगा, 15,000 का मिलेगा, K621 हॉरस TKL और ये रेड स्विचेस में है। इसके बाद हम अब आ जाएंगे नए मॉडल जो पोलक्स प्रो है। ये भी वायर्ड है, 2.4G डोंगल USB हो गया, ब्लूटूथ हो गया, 78 कीज। इसमें आपको नम पैड्स जो से ना साथ मिलेगा, ये तकरीबन 70-75% इसको आप कहेंगे। और ये जिस तरह ये पिक्चर में नज़र आ रहा है, ये ट्रांसपेरेंट कीज़ है। ये भी लेटेस्ट मॉडल है, मैंने ओपन करके चेक भी नहीं किए और इसके बारे में अभी आएंगे। स्विच इसके हॉट स्वैपेबल हैं, जिस तरह इस पर मेंशन किया हुआ है। यूनिक ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन है, 3 मोड्स गेमिंग कीबोर्ड। इसका मॉडल आता है ये K628 CTB, K628 CTB। इनकी प्राइसेस मैं आपको बता दूंगा, आप अपने उस पर लगा दीजिएगा, ठीक है, बाद में, क्योंकि प्राइसेस सबकी चेक करनी है। उसके बाद ये क्रैक्सिस है, क्रैक्सिस प्रो, ये इस तरह के रेड स्विचेस के साथ है और ये 60% में ही है, लेकिन ये इनकी बिल्ड क्वालिटी इसकी ज़रा और बेहतर कर दी है। और इसमें 60% है। कनेक्टिविटीज़ अवेलेबल कीबोर्ड, 3 कनेक्टिविटीज़, ये 3 कीबोर्ड के साथ गालिबन एक टाइम पे लग जाता है। X1.2 की कैप, 60% मैकेनिकल और USB RGB बैकलाइट, USB-C ब्लूटूथ, 2.4G कनेक्टिविटी और वायर भी। ये लेटेस्ट मॉडल है, इसकी डिटेल हमें चेक करनी पड़ेगी। आप आ गए इसलिए मैंने भी चेक नहीं किया, तो मैंने कहा वीडियो में चलो बना रहे हैं तो ये बता दें। उसके बाद ये रेलिया प्रो, ये भी जिस तरह 3 मोड्स, वायर्ड, वायरलेस, ब्लूटूथ, यूनिक ट्रांसपेरेंट, ये भी ट्रांसपेरेंट में है। और उसके बाद हॉट स्वैपेबल स्विच, इसके ऊपर बाकायदा मेंशन किए हुए हैं, हॉट स्वैपेबल रेड ड्रैगन में। और इसका मॉडल आता है K65 BCT RGB प्रो, ये बैक से भी दिखा दें इनको, बड़ा खूबसूरत और बेहतरीन लग रहा है। और ये प्राइसेस जो सी हैं ये इनकी थोड़ी ज़्यादा ही होंगी, ये नॉर्मल में नहीं है, क्योंकि ये स्पेशल एडिशन आए हैं सारे। और इसकी मैं आपको प्राइस वैसे बता देता हूँ, ये 16,900 रुपये का है, ये 16,900 का मिलेगा आपको विद जो रेड ड्रैगन की वारंटी होती है उसके साथ। इसके बाद ये सबसे यूनिक और बेहतरीन कीबोर्ड है,
ये फ्रंट और बैक दोनों से ट्रांसपेरेंट है, और इसमें जो कलर ब्लू दिया हुआ है ये ब्लू कलर में है। इस तरह ही, इस तरह का पहले अभी मैंने कीबोर्ड कोई भी नहीं देखा, ये सबसे इनका। और ये भी तकरीबन TKL में है, ये फुल नहीं है, ये TKL में है। इसमें आपको नम पैड, एरो कीज वगैरह सब कुछ अवेलेबल होगा, और इसमें हॉट स्वैपेबल स्विचेस हैं, उसी तरह ही है ब्लूटूथ 5.0, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और टाइप C वायर्ड के साथ है। ये भी बिल्कुल लेटेस्ट और बड़ा खूबसूरत कीबोर्ड है। और इसमें जो स्विचेस लगे हुए हैं वो मैं M100 वायरलेस 100 की हॉट स्वैपेबल मैकेनिकल स्विच है, इस पर अभी मेंशन नहीं है, मुझे बिल्कुल क्लियर नहीं है। ये आप हमारी बाद में या डिटेल आप मुझसे व्हाट्सएप पे हमारा नंबर है उसके लेके आप मुझसे दे सकते हैं, क्योंकि ये लेटेस्ट है, ये मैंने भी अभी खोल के चेक नहीं किया। और ये भी जो सी ना इसकी प्राइस ये 18,200 रुपये का मिलेगा, 18,200 मेरे ख्याल से। रेड ड्रैगन का सबसे एक्सपेंसिव कीबोर्ड है ये, और ये बिल्कुल स्पेशल एडिशन में। उसके बाद ये एक और रह गया था, ये होरस जो मैंने TKL में आपको बताया, होरस उसका फुल कीबोर्ड है उसमें भी आ गया मॉडल अभी, ये होरस। और इसका मॉडल है K618 RGB। ये भी मल्टीमीडिया कीज़ है, रोल ओवर के साथ है, और उसी तरह ही लीनियर स्विचेस के साथ है, और ये भी रेड स्विचेस में है। और लेकिन ये फुल कीबोर्ड है, पहले जो होरस दिखाया वो TKL में था, ये फुल कीबोर्ड है। और इसकी जो प्राइस है ये 16,800 रुपये का मिलेगा आपको। तो ये थी नए हमारे पास रेड ड्रैगन के कुछ कीबोर्ड्स आए थे, और अभी इनके जो बड़े हैं TKL इसके अलावा, और जो फुल साइज़ में है वो भी अलहदा हैं। तो वही बात है कि एक वीडियो में आना सबका मुश्किल है, तो इंशाल्लाह जो भी नई से नई चीज़ आएगी तो आपको वीडियो के ज़रिए उसकी प्राइस और उसमें क्या क्या फ़ीचर्स हैं इंशाल्लाह बताते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप स्टारटेक से कुछ बाय करना चाहते हैं तो नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप रब्ता कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।